भाविकांची मांदी तुंगभद्रा नदीचे पवित्र गंगाजल आणि देव देवतांची रथातून ढोल ताशांच्या गजरात निघालेली मिरवणूक आणि मिरवणुकीवर हेलिकॉप्टरमधून होणारी पुष्पवृष्टी न भूतो न भविष्यती असा नेत्रदीपक महासोहळा नगर तालुक्यातील वाळकी येथे रंगला हजारो भाविकांच्या उपस्थिती श्री क्षेत्र मंत्रालय आंध्र प्रदेश येथील जगद्गुरु श्री मन्मथाचार्य मूल महासंस्थांचे पीठाधीश श्री सुबुधेंद्र तीर्थ स्वामी व सद्गुरू देवेंद्रनाथ महाराज यांची कन्या ताई यांच्या हस्ते वाळकीचे दैवत सद्गुरू महेंद्रनाथ महाराज यांच्या मूर्तीसह अन्य देवतांच्या मूर्तींची प्राणप्रतिष्ठा करण्यात आली या महासोहळ्यासाठी राज्याचे महसूल मंत्री राधाकृष्ण विखे पाटील माजी आमदार शिवाजी कर्डिले भाजपाचे जिल्हाध्यक्ष अरुण मुंडे भाजपाचे जिल्हा संघटक सरचिटणीस दिलीप भालसिंग नगराध्यक्ष अभय अगरकर डॉक्टर प्रतिभा पाचबुते बाळासाहेब हराळ रंगनाथ निमसे दादासाहेब दरेकर आदी उपस्थित होते मूर्ती प्राणप्रतिष्ठा सोहळा व महाअभिषेकासाठी तुंगभद्रा नदीतून चारशेनाथ भक्तांनी आणलेल्या पवित्र गंगाजलाची सद्गुरू महेंद्रनाथ महाराज राघवेंद्रनाथ महाराज यांच्या मूर्तीची आणि सुबुधेंद्र तीर्थ स्वामी यांची रथातून मिरवणूक काढण्यात आली मिरवणुकीवर व श्रीराम मंदिरावर हेलिकॉप्टरमधून पुष्पवृष्टी करण्यात आली हा नेत्रदीपक सोहळा पाहण्यासाठी व दैवी सोहळ्याचे साथीदार होण्यासाठी आलेल्या सुमारे तीस हजार भाविकांच्या मांदियाळीने वाळकी परिसर फुलून गेला स्वामी सुबोधेंद्र तीर्थ यांची हिंदीतून आपल्या रसाळवाणीतून उपस्थित हजारो भाविकांना उपदेश दिले यानंतर स्वामी सुबोधेंद्र तीर्थ यांची पैशांनी तुला करण्यात आली यानंतर देवतांच्या मूर्तींची प्राणप्रतिष्ठा करण्यात आल्यानंतर कार्यक्रमासाठी आलेल्या भाविकांसाठी महाप्रसादाचे आयोजन करण्यात आले होते हा कार्यक्रम नेत्रदीपक होण्यासाठी गेल्या महिन्याभरापासून नाथसेवकांनी रात्रंदिवस परिश्रम घेतले भूपती महादेव तू दिला विनाशा सुरी शक्ती पण शिष्य विचल गुरु भक्ती किमया तू धर्मपती प्रकट रूप भस्म विभूती सिद्धेश्वर शिव प्रकटती 啊。 अलक निरञ्जन अलक निरञ्जन गोरक्षे शिव कानि पा शिवजा नि

ಮಧುಮತ ಏಕನಾಥ ವ್ಯಾಪತ್ರಿಭು ಅಲಕ್ಷ್ಮರಂಜನ ಅಲಕ್ಷ ನಿರಂಜನ ಅಲಕ್ಷ ನಿರಂಜನ ಆಲಕ್ಷ್ಮ ನಿರಂಜನ ಅಲಕ್ಷ ನಿರಂಜನ ಅಲಕ್ಷ ನಿರಂಜನ ಅಸ್ಮಾಂಕಿತ ಶಿವ ಸ್ವರು ಲಟಿ ಶೋಭತ ತ್ರಿಕುಂಡ ಸಿದ್ಧ ಯೋಗಿ ವಿತರಾಗಗಧಗ ತೇಜಕುಂಡ तो, एक नाद व्यापुनी त्रिभुवन सरक्ष निरंजन अलक्ष निरंजन अलक्ष निरंजन हो आजय दस निरंजन अलक्ष निरंजन हलक्ष निरंजन हो सरक्ष निरंजन अलक्ष निरंजन अलक्ष निरंजन हो आजय दस निरंजन अलक्ष निरंजन हलक्ष दशा सद्यम दशरतिं श्रीनिवासं भजे निजं बुद्धिरबलम यशो धैर्यम निर्भयत्वं आरोग्यता अजातियं आठपट पंच हनुमत्प्रणाद भवे पूजया राजवेन्द्राय सत्य धर्म रतायता भजतां कल्पवृक्षाय नमतां कामदेनेवे सर्वेषु सुखेना संतु सर्वे सक्तु निरालयाः सर्वे भद्राणी पश्यंसू सर्वे स्वर्णाचार्य हम लोग के लिए आज का दिन तो परम पवित्र दिन है क्योंकि महाराष्ट्र में जो नाथ पंथ का भक्ति पंथ है उसका महत्वपूर्ण हाँ तो दिन आज है महाराष्ट्र में हजार हजार संसद का नाम लेकर उनका भजन और जब जब अनुष्ठान करके सिद्धि ने मिल गया और ये को हम लोग यही आकर राघवेंद्र स्वामी जी का और श्री राम जी का मूर्ति प्रतिष्ठापन करने के लिए जो आपका आकमान आपको तो मिल गया ये देवेंद्र नाथ जी उनका संकल्प था। इन लोगों को बड़ा होकर सभी भक्तों के लिए जो आशीर्वाद से देने के लिए वृंदावन में चार साल से भी वो बैठा हुआ है उनका कृपा और आशीर्वाद और उनका उपदेश मंत्रोपदेश हमारा देवेंद्रनाथ जी महेंद्रनाथ जी उनका परम भक्त होकर उनका पूर्ण कृपा और आशीर्वाद का भाग लिया जो राघवेंद्र स्वामी जी जब तक वृंदावन प्रवेश नहीं किया तब तक तक इन्हें पूरा देश पर यात्रा करके सनातन हिंदू धर्म का पूरा देश में उपदेश किया और भक्ति का रास्ता भी बहुत ज्यादा हरा करके सब लोग को उनका रास्ता में चलने का आशीर्वाद दिया ऐसा राघविंद्र स्वामी जी ने हमारा महाराष्ट्र के लिए पंडरपुर कोलापुर वगैरह यात्रा स्थल में आकर उनका तपस्या और साधना भी कर दिया भी बात इसीलिए हैं उत्पन्न चंद जो भक्ति बोले तो भगवान को मिलने का ही रास्ता है वो भक्ति का रास्ता है हम लोग पैसा वाला है तो भी भगवान का पीछे जाने के नहीं सकते और हम बहुत बड़ा विद्वान है वो भी नहीं हो सकते हम लोग बहुत सुंदरवान है वो भी नहीं हो सकते पास जो कुछ भी है तो भगवान का कृपा हमको नहीं मिलेगा जब तक हमको भक्ति नहीं है हम लोग जब तक हम लोग भक्ति मार्ग से प्रयाण नहीं करते तब तक हम भगवान का मिलने का होते ही नहीं इसीलिए महाराष्ट्र ने साध संतों ने ये रास्ता बहुत पकड़ दिया संत ज्ञानेश्वरी वगैरह जो संत साधक लोग है हमारा महाराष्ट्र का उन्हें एक ही मार्ग पकड़ा वो भक्ति मार्ग भक्ति पंथ पकड़ा था। ऐसा भक्ति मार्ग में नाथ पंथ बोल के बहुत बो, बड़ा परंपरा है उसी परंपरा में भगवान 何 था तब उन्हें भक्ति का उल्लेष लिया भक्ति तो उनका स्मारंग करना उनका स्मरण करना स्मरण स्मरण पाद सेवा, वो भगवान का जो पाद कमल है उनका होना और सेवा करना पाद सेवा करना अच्छे भगवान नाम लेकर विष्णु सहस वगैरह नाम से भगवान को अर्चना करना ये अलग भक्ति का मार्ग है अच्छा वंदन भगवान को हम कभी भी मूर्ति और फोटो हम देख तब हम शास्त्रा का नमस्कार करना ये तो वंदन ये तो भक्ति का और एक मार्ग है वंदन दास से हम लोग भगवान का सब लोग हम लोग सब दास लो, दास लोग हैं उनका कृपा और आशीर्वाद हमको मिले तो हम उद्धार हो जाते नहीं तो हमका हमारा उद्धार नहीं होते इसीलिए दास से सख्य भगवान तो हमके हमारा वो मित्र है जो मित्र ने एक आदमी को दूसरा रास्ता में चलने में समय में कैसा उपदेश करके ये रास्ता तो अच्छा नहीं गलत है या अच्छा रास्ता में आप चले तो अच्छा उससे बोले तो वो मित्र ने हमको उपदेश देते वैसा भगवान ने भी हमको उपदेश देकर मित्र होकर रहते इसीलिए सक्षम आत्मनिवेश हम लोग हमारा पास जो कुछ है सब भगवान का चरणों में निवेदन करना समर्पण करना ये तो है हमारा घर में औरतों लो बच्चा लोग है वो बड़ा लोग है वो पैसा है वो है ये है सब है मतलब ये सब भगवान का चरणों में जब तक समर्पण नहीं होते तब तक तो इसका सार्थक नहीं मिलेगा इसीलिए श्रवण कीर्तन विष्णोह स्मरण पाद सेवन अर्चन वंदन दास्य सख्य महात्म निवेदन ऐसा बोलके के प्रहलाद जी ने राघवेंद्र स्वामी का पूर्वावतार में भक्ति का नवविध और भक्ति ऐसा नवविध भक्ति ने हमको हम लोग को उपदेश किया ऐसा भक्ति बहुत बड़ा है वो भक्ति मार्ग से ही भगवान को मिलने के हो सकते नमे दया नमी दया में न रूपे में, किसी का तरफ भी हम लोग भगवान का प्रसन्नता और उनका कृपा मांगने का नहीं होते केवल भक्ति भगवान का कृपा और आशीर्वाद मिलने का एक रास्ता है ऐसा रास्ता पकड़ के हमारा महाराष्ट्र का जो संत लोग साधु लोग हैं उन्हें विठल जी का और लक्ष्मी जी का सब, सब बड़े बड़े साधु संतों का वो रास्ता जो हमारा महाराष्ट्र है यही भक्ति पंथ में हमारा नाथ पंथ तो बहुत बड़ा संप्रदाय है इसी नाथ पंथ में जो देवेंद्र नाथ जी और महेंद्र नाथ जी बहुत बड़ा संत इन्हें सिद्धि सिद्धि इनको सित्थी भी हुआ और समाधि में बैठकर ये सब कार्यक्रम देख रहा है क्योंकि नर पवितयोगी यशक का ये, ये जो मनुष्य लोग हैं वो तो भी समाधि तो भी कीर्ति शरीर से हमारा साथ हमारा हृदय में हमारा मन में कभी भी रहे थे इसीलिए आज का जो उत्सव हो रहा है जो कार्यक्रम हो रहा है सब इन्हें सब फल लोगों का मन में बैठकर और समाज में बैठकर देख रहा है उनका इच्छा था हमारा मंत्रालय से कोविड महाराज का इधर बुला के मूर्ति प्रतिष्ठा वगैरह धार्मिक करने का उनका संकल्प था यही संकल्प से आप लोग प्रयत्न करके पूरा सफलता का दिया हम लोग भी बहुत प्रसन्न हुआ राघवेंद्र स्वामी और भगवान राम जी का भजन मलि का सब आशीर्वाद करवा हमारा गांव पर महाराष्ट्र सब देश पर रहने के लिए उनका चरणों में हम लोग प्रार्थना करेंगे और नाथ जी और देवेंद्र नाथ जी महेंद्र नाथ जी बहुत बड़ा सात संसो है इन लोग को इन लोग मंत्रालय और महाराष्ट्र का एक ब्रिज है जब तक हम लोग मंत्रालय नहीं जानते हम लोग को मंत्रालय दिखा के मंत्रालय तरफ बता के हम लोग सब लोग को मंत्रालय अरविंद स्वामी जी का चरणों में रख दिया उनका कृपा और आशीर्वाद भी इन्हें भी मिला इनका द्वार आपको तो भी मिल गया इसीलिए हम हमेशा साल साल यही सा, आकर आप लोग से हम मिल के, के मूर्ति का पूजा कर और आपका आप लोग को आशीर्वाद देंगे आप सब सुख शांति वगैरह जो जो मन में अच्छा कामना है वो पूरा होने के लिए भगवान का कृपा और राघवेंद्र स्वामी का आशीर्वाद है जरूर अच्छा हो जाते हम लोग भी आपका तरफ भगवान का चरण में प्रार्थना करूंगा ये तो बहुत बड़ा उत्सव चल गया आज ये उत्सव तो केवल वायु वाहन से हम लोग को आया इतना पुनः से अहमदनगर तक बहुत व्यवस्था करके हम लोग को राघवेंद्र स्वामी और उनका प्रसाद और उनका पादुकों का वायु यान से हम लाया ये बहुत बड़ा संभ्रम है ऐसा संभ्रम साल साल इधर होके सब लोग को संतोष होने दे ऐसा हमारा नाथ जी का वंशजों उनका कृपा और आशीर्वाद से जन्म लिया गया माता जी ने अभी आया उनको हम अभिनंदन करके आशीर्वाद दूंगा और मंच पर जो हमारा महाराष्ट्र का मंत्री लोग रेवेन्यू रेवेन्यू मंत्री वो लोग पाटिल जी भी आया भक्ति प्रदर्शन करके हमारा आशीर्वाद भी ले लिया हम राघवेंद्र स्वामी का जो मठ मंदिर है ये महाराष्ट्र में बहुत अभिवृद्धि करने का हम सोच रहा है आपका सर्व जन का सहकार हमको चाहिए ये तो राजेंद्र स्वामी मठ जो तो आपका है आप हमेशा मंत्रालय क्षेत्र में आना स्वामी जी को देखना और नाथ पंथ का सेवा में आप भी भाग लेना ये तो नाथ जी देवेंद्र नाथ जी महेंद्र नाथ जी का संकल्प और उपदेश है इनका इन्हें समाज में है तो भी इनका जो अच्छा बात है हम पूरा करें तो उनको बहुत बहुत सन्नता होते का प्रसन्नता से हम लोग बहुत अच्छा हो जाते हैं ये है सब लोग एक बार रावणेंद्र स्वामी का नाम लेकर जयकार बोलना रावणेंद्र स्वामी बोलो रावणेंद्र स्वामी जी का बोलो रावणेंद्र स्वामी जी का पूज्य आया रावणेंद्र आया सबसे अच्छा धर्मा लताएँ का मजाता रक्षा सुंद्र स्वामी यांचं आत्मय पार्थिवमध्ये जाणवलं आहे मी त्यांचे पाठीगावामध्ये स्वागत करते आणि वेगळ्या वेगळ्या गोष्टींच्या प्राण प्रतिष्ठेचा कार्यक्रम आहे आणि त्या कार्यक्रमाला एखादं सर्व मला लाभलं त्याबद्दल मी माझं स्वतःचं प्रेममध्ये समजले आणि इतक्या सुंदर कार्यक्रमासाठी खूप असे आशीर्वाद वाढते ग्रामस्थांना खूप आशीर्वाद दिले त्यापूर्वी सचिन भालसी आज महेंद्रनाथजी महाराज प्रभू श्रीरामचंद्र आणि लक्ष्मणजी सीतामाई आणि स्वामी राघवेंद्र यांच्या मूर्तीचा प्रमुखीचा सोहळा सकाळी मिरवणुकीत जी मंत्रालयामधून कावडीने पाणी आणलेल्या मिरवणूक झाली आणि आमचा भाग्याचा दिवस म्हणजे सद्गुरूंच्या मूर्तीचा प्राणप्रतिष्ठा सोहळ्यासाठी सुबोधेंद्र तीर्थ स्वामीजींच्या रूपाने आलेले आहेत प्रभू रामचंद्रच्या ज्या मूर्तींचा प्राणप्रतिष्ठा झाली आणि स्वामीही आलेले आहेत हा अतिशय भाग्याचा दिवस आहे सर्व नाथ्य आहेत नवनाथ आहेत देवेंद्रनाथ महाराज आहेत आणि सर्व चैतन्यमय अवस्थेमध्ये आज महाराजांच्या या अशा स्वर्गवत सोहळ्यासाठी उपस्थित आहेत आणि सर्व भाविक वृंद तर आपण पाहिलेलंच आहे हजारोंच्या संख्येने या ठिकाणी भाविक जमलेले होते त्या सोहळ्याचं शब्दात वर्णन करणे सोपे नाही शब्दात आम्ही वर्णन करू शकत नाही त्याला शब्द आपूर्णच पडणार आहेत सचिदानंद सद्गुरु श्री देवेंद्रनाथ महत्वाच्या बातम्या जाणून घेण्यासाठी आजच आपल्या आवडते नगर संघर्ष न्यूज सबस्क्राईब करा व त्या शेजारील बेल आयकॉन ला क्लिक करा व इंस्टाग्राम व शेअर चॅटला फॉलो करा